बताइए। क्यों आवाज करके दौड़ा रहा है? गाड़ी 600 सीसी की है सर, 650 सीसी की। चला रहा था इसको आवाज वाली। आवाज करके चलाई नहीं, ये कैमरा लगा इसमें, चेक कर लो आप। ऊ वाली गाड़ी है क्या? हाँ ऊ वाली है। हूँ नहीं किया ना, उसको डालना जहाँ डालना है, हूँ वीडियो नहीं में। किया ना। फेसबुक में डालना है, इंस्टाग्राम में डालना है, यूट्यूब सब डालना है। 2 मिनट रुक जाओ। रुको जरा, सबर करो। आपका हेलमेट कहाँ है सर? आपका हेलमेट कहाँ है अभी? नहीं, 1 सेकंड, आपका हेलमेट कहाँ है सर? हेलमेट रखा हुआ है। कहाँ रखा है सर? क्या नाम है आपका? नारायण शर्मा, 426। और किसी से मैंने बदतमीजी की हो तो बताओ, आपसे ही क्यों हुआ? मैंने कोई आपसे बदतमीजी अरे सर, वो तो आपको भी पता और मुझे भी पता।